खांसी, बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी या ठंड के कारण हो सकती है। इन समस्याओं से निजात पाने के लिए आप अपनी किचन में मौजूद घरेलू नुस्खों से मदद ले सकते हैं। अगर सर्दी के साथ गले में जकड़न, कफ और खांसी हो रही है तो नमक के पानी की गरारे जरूर करें। इससे गले में जमा कफ निकल जाएगा और गले की सूजन को आराम मिलेगा। सीने में होने वाली जकड़न से भी आराम मिलेगा।